जे एक बुजुर्ग छः सेंटीमीटर है तब बाकी भी छः छः ही सेंटीमीटर होंगी तब ये भी 6 सेंटीमीटर ये भी 6 सेंटीमीटर ये भी 6 सेंटीमीटर तो जब वर्ग नहीं जेकर एक बुजुर्ग दिया है तब बाकी बुजुर्ग पता करने आओ तब वर्ग ताँ ही चोरस होएगा अभिन्न ताँ ही चोरस बनेगी जेकर ये जे सारियाँ बुजामा बराबर होंगी यहाँ ताँ

ਦਾ કુલ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖੇਤਰਫਲ 36 ਵਰਗ ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਹੋਵੇਗਾ ਹੁ ਸਵਾਲ ਕੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ 36 ਵਰਗ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ 36 ਵਰਗ ਕਿਉਂ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ 36 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਲਿਖਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਖੇਤਰਫਲ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੈਣਾ ਪੈਗਾ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੀ ਹੁ ਉੱਪਰ ਇਸ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਮੈਕਸਕੇਲ ਦੇ ਆ

यानी कि रेट करना एक सेंटीमीटर पे है एक सेंटीमीटर ये भी एक सेंटीमीटर इसी तरह सारे खाने, एक एक सेंटीमीटर पे हाँ पर ना दूसरी साइड पे भी मैं जो है ये खाने में ना ये तो आपके सामने चोर डेढ़ वर्ग बांधे

ना किसे वर्ग पर यहाँ कोल्ला एक तो साठ कितना चीज़ एक एक सेंटीमीटर पे एक एक सेंटीमीटर पुजावा वाले कुल छत्ती वर्ग बने हैं इस करके जरूर सीखें तो लगा दे हाँ तब वर्ग सेंटीमीटर दे दे हाँ जेकर थे मीटर लिखा हुए, ता बाकी वर्ग लिखा लिखा मीटर लिखागे जेकर सेंटीमीटर लिखा है ता वर्ग सेंटीमीटर लिखागे जेकर डेसीमीटर लगया ता वर्ग डेसीमीटर ही किया जाएगा भाग के 36 वर्ग बने हम 1 1 सेंटीमीटर दे जिमे भी डाल के लर्न करना है किताब में बोल जैसे इधर बोल नहीं एक क्षेत्रफल का जिनी था उसने घेरी है वो इसका क्षेत्रफल है इस करके वर्ग की जो क्षेत्रफल करना है तब पूजा गुणा पूजा करने तो बाद वर्ग जरूर लिखा जाना है वो सेंटीमीटर हो सकता है वो डेसीमीटर हो सकता है वो मीटर हो सकता है इस तो भी वही इकाई हो सकती है थैंक यू